दोस्तों इन बंदों ने तो कमाल ही कर दिया। आंखों के सामने देखते ही देखते ईंट पत्थर की मदद से इतनी सुंदर 40 करोड़ कार बना दी, जिसे देखकर मेरा तो दिमाग ही हिल गया। जब पहली बार मैंने इस वीडियो को देखा तो मैं हैरान हो गया। अब ये बनकर तैयार होने ही वाली है, लेकिन इससे पहले आप भी अगर अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वरना वीडियो छोड़कर बाहर चला जाए। देखिए कितनी सुंदर 40 करोड़ की कार बना दी है।